अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये मेहरान कार की शाख है और ये खान साहब बताएंगे इसको क्या मसला है। बताओ। ये जो है ना, ये हार्ड है, ये जंप नहीं करती है। ये ठीक है, वर्किंग इसकी कम है, इसमें जो है ना ऑयल का कमी है। नहीं इसकी वजह से कार कोई मसला करती है? क्या मसला करती है? जंपिंग में आवाज़ करती है। ठीक है, जैसे भी कोई मतलब बड़ा खड्डा आता है तो उसमें लगती है ये। तो अभी आप इसको क्या करेंगे? इसको रिपेयर करेंगे, इसमें सील डालेंगे और ऑयल इसमें पूरा करेंगे। खोलें फिर। अभी हम इसको खोल रहे हैं, आप ये देखना। तो दोस्तों, जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जो है पहुँच जाए। अभी हम लोगों ने शादी ऊपर बाहर निकाल लिया। अभी इसका पहले रेंजर बाहर निकाला, सील निकाली, अभी आयल हम निकाल रहे, राड निकाल इसके बाद। इसमें ये यहाँ पे तो अब क्या मसला है इसमें? अब इसमें रिंग टूटा हुआ है। ये इसमें प्लास्टिक का रिंग होता है, वो हम दूसरा लगाएंगे इसमें। ठीक है, उसके बाद अंदर का वाल चेक करेंगे इसका। अच्छा, ये अंदर ला इसका, ये पूरा इसका अंदर ला सिस्टम है। ये हम लोग इसमें ये सब ऑयल निकाल देंगे इसका बाहर, इसको वॉश करेंगे सही तरीके से। ठीक है, इसमें ये मसला आ जाता है, जैसे ये भी ये देखो ढीला है, हम इसको टाइट करेंगे। ये ऑयल किस तरीके से आप इसको टाइट करेंगे? क्या करेंगे इसका? ये इसका हम इसको यहाँ चोट मारेंगे, ये जगह टाइट हो जाएगी। ठीक है, ये भी मैं आपको चेक करके बताता हूँ, करके दिखाता हूँ। इसमें ये है कि अभी जैसे ये ख़राब है, ये वर्किंग कम करता होगा, ये हार्डपन दिखाता है ये उसमें, ये चाल करती है। बाल निकाला है इसका हम लोगों ने, इसको साफ़ किया है। इसके अंदर जो फाल्ट है वो दूर करेंगे, ये इसमें कचरा चला जाता है, ठीक है, मिट्टी चली जाती है। ये सुराख साफ़ होंगे, ये टाइट होगा तो ये वर्किंग सही करेगा। अभी हम इसको टाइट करेंगे। टाइट करने का तरीका हर किसी का अपना अपना होता है, लेकिन हम लोग इस तरीके से इसको टाइट करते हैं। यहाँ चोट मारी, इसमें देखो फ़र्क पड़ गया। ये हो गया टाइट? हाँ, ये टाइट हो गया। अब हम इसको अंदर से इसकी ये सुराख है ये साफ़ करेंगे। इसको अंदर से मिट्टी निकाल के इसको साफ़ करते हैं सही तरीके से। ये अंदर इसके कचरा आया हुआ? हाँ, ये देखें ना, ये कचरा है। ये कचरा जब इनके अंदर चला जाता है तो ये वाल बंद हो जाता है। ठीक है, ये काम करना छोड़ देता है, जैसे कि इंसान सांस लेना छोड़ देता है, इसका भी ऐसे ही चक्कर है। ये पहले दिन रिपेयर हुआ हुआ है ये, अभी हम इसको दोबारा रिपेयर करेंगे। इसका पाइप है, अंदर से इसको हम साफ़ करते हैं सही तरीके से। चलो ये ना पानी भरवाओ। ये इसके अंदर से साफ़ कर रहे हैं ऐसे? हाँ, ये साफ़ हो रहा है। उसके बाद अंदर से कचरा निकल गया, फिर पाइप को चेक करते हैं इस तरीके से। ये अंदर बिल्कुल साफ़ है, ठीक है, लेकिन ये अंदर से सही है, चल सकता है, कोई मसला नहीं है। हम इसको फिर दोबारा वापसी लगाएंगे। जो इसका काम था हम लोग नहीं इसका ये इसको अब सही हो गया? हाँ, ये सही हो गया। हम इसको दोबारा सेट करके लगा रहे हैं। ठीक है, फिर हम इसको चेक करेंगे एक दो इसमें फूक मार के। ठीक इसका हो ये गया। काम है, अभी ये सही है। अभी साफ करो यार। निशान लगाएंगे। अच्छा, पहले भी ये रिपेयर हुआ होगा? हाँ, रिपेयर हुआ होता है, लेकिन जिस तरीके से हम लोग करते हैं उस तरीके से नहीं है। हर किसी का एक अपना एक तरीका होता है इसको रिपेयर करने का। अभी देखो इसमें 3 कट लगे हैं, जो हम लोग ही लगाते हैं। 4 हैं, 4 कट लगे हुए? हाँ। इसका क्या होता है? इसमें ये होता है कि अगर 1-2 कट लगाएंगे तो ये मतलब हार्ड चलेगा। ठीक है, मतलब इसकी वर्किंग टाइट होगी। अगर हम इसको 3 कट लगाएंगे थोड़ा और नरम होगा। लेकिन 4 नरम होना चाहिए या हार्ड होना चाहिए? हाँ, नरम होना चाहिए। ठीक है, यानी हार्ड कट लगाने चाहिए। से ये नरम हो जाता है। हाँ। किधर है कट, जरा दिखाना। ये देखें, ये रहे। ये हाँ, एक ये रहा, एक ये और एक ये रहा। ठीक है, इसको पहले जेन्युइन कितने होते हैं? जेन्युइन होते नहीं कट इसको। अच्छा, कट होते नहीं, ये आप लगाते हम हैं? लोग खुद लगाते हैं ताकि इसके अंदर जो कचरा वचरा होता है, जो मोटा ऑयल भी डालते हैं हम उसको चलाने के लिए, जिसमें वर्किंग आ जाती है। ठीक हो गया, इससे सही चलता है। अभी इसके अंदर 4 सुराख हैं, हम लोग वो साफ़ करते हैं।
वो बंद हो जाते हैं तो फिर ये ना आवाज़ करूँ इसका सिस्टम भाई बंद हो जाता है। ये इसके छोटे छोटे सुराख ये इधर ज़रा लाइट पे थोड़ा सा, ये देखो ये सुराख है। ठीक हो गया। अगर ये बंद हो जाए तो ये समझ लो कि काम करना छोड़ देते, हार्ड हो जाता है शाक इसमें। ये इसके ये सुराख हैं 4, ठीक हो गया। ये देखो चारों खुल हाँ, गए। ये अब नज़र आ इसको रहा है। दोबारा वापसी फिट करेंगे। ये कचरा अंदर कहाँ से आ जाता है? ये रिंग ये वगैरह घस के आता है क्या? कहाँ हाँ से? कोई चीज़ टूट जाती है, जैसे कोई चीज़ चलने के बाद कचरा इसमें चला जाता है, कभी मिट्टी भी चली जाती है। आज जब गाढ़ा होता है तो गंदा हो जाता है, ठीक हो कि गया। वैसे भी कचरा बन जाता है। ठीक हो गया। अब इसको दोबारा हम लोग साफ सुथ करके स्प्रिंग है थोड़ा इसको टाइट करके खींचते हैं इसको, ताकि इसकी जो वर्किंग है अंदर की वो वापसी दोबारा अपनी जगह पे आ जाए। ठीक हो गया। ये इसकी 2-3 इसमें वासनें होती हैं, पहले इसमें इसकी ये लगाते हैं, उसके बाद हम दोबारा इसको वापस दिखाते हैं। इसके रिंग वगैरह नहीं डाले आपने? नहीं रिंग नहीं डाले, खाली कट चेक करते हैं हम लोग। अच्छा, कट अगर नहीं लगे हुए तो लगाते हैं, अगर लगे हुए तो फिर वापसी दोबारा नहीं साफ अभी इसको आपने खोला है, इसको दोबारा सही करने के लिए कोई चीज़ नहीं डालनी है या वैसे? नहीं खाली इसमें एक सील है वो ये हम नहीं डालेंगे। अच्छा, ये सील आप नहीं डालेंगे? हाँ बस ठीक हो गया। बकाया कुछ नहीं डालेंगे, ऑयल बना के इसमें ठीक हो गया। वो डालेंगे और कोई वो यानी ये आपके हाथ का हुनर है? हाँ ये हमारे हाथ का कमाल है इसमें। ठीक हो गया। बकाया इसमें 2 वासनें होती हैं, एक पहले से निकाली हुई है, अभी इसकी एक ही वासने लगती है इसके अंदर। ठीक हो गया। ये इसका रिंग है, सिस्टम हम दोबारा वैसे फिट कर रहे हैं जैसे था ये पहले। लेकिन ये कि पहले जिसने भी बनाया उसने एक कट ज़्यादा लगा दिया इसमें, इसको 3 कट लगते हैं असूलन, जिससे वो वर्किंग जो है ना सही रहती है। अगर खड्डे जम भी आ जाते हैं गाड़ी में तो उसमें कंट्रोल करते हैं। 4 में ये होता है कि नरम हो जाती है गाड़ी। ये वापसी टाइट हो गया ये अपनी जगह। अभी हम इसको यहाँ पंच करेंगे ताकि दोबारा नट कभी खोलना पड़े खुल जाएगा, वरना ऐसे स्लिप हो जाता है ये। तो लोड जब पड़ता है चोटें लगती है। यानी चलता हुआ गाड़ी के अंदर यानी ढीला ना हो जाए, इसलिए आप इसको पंच करेंगे? नहीं इसमें गाड़ी में चलने से इसका ताल्लुक नहीं है। जहाँ कुछ ज़्यादा जंप लगता है तो ये वर्किंग हो जाती है, फिर इसको हम लोग पंच करते हैं ताकि दोबारा यानी लूज होकर निकले ना पंच, इसलिए करते हैं। हाँ। ठीक हो गया। लेकिन उसकी साइड में चोटें मारता है, कोई मारता है कोई नहीं भी मारता है, ठीक है, लेकिन हम लोग मारते हैं। अच्छा करते अभी हैं। जैसे पहले बना हुआ था इसमें चोट नहीं लगी हुई थी, ऐसे नट खोला तो ठीक है। अभी ये हमारी तरफ से कंप्लीट हो गई है। अब इसमें एक रिंग है वो लगेगा, वो रही है ऐसा है। ऐसे मगर हम लोग दूसरा लगाएंगे रिंग कटवे। ये भी मेहरान कार का ही है, स्टॉक वगैरह पड़े हुए हैं जो आप? नहीं इसमें मुख्तलिफ गाड़ियों के मेहरान के भी दोस्तों ये द्वावापुली पे बकार भाई की दुकान है, इनके पास कल्टस गाड़ी और कल्टस आल्टो मेहरान हर मॉडल की गाड़ी का जो शाख और स्टीयरिंग असेंबली और पूरे मुकम्मल सस्पेंशन का काम जो है आप यहाँ से आकर करवा सकते हैं। द्वावापुली खानपुर ये लोकेशन है। ये इधर ये आप देखें, ये असेंबली वगैरह ये सारा मुकम्मल हर चीज़ पूरा सेटअप है माशाल्लाह। और बकार भाई हमसाए हैं मेरे, बहुत अच्छा काम करते हैं ये। खराब थी हम लोग ये दूसरी डाल रहे हैं। ये सील रिंग है। हाँ ये रिंग है, ये चीज़ जो है ना जंप को रोकती है। जैसे है। जंप लगता है तो ये चीज़ कवर करती है इसके ऊपर आगे, ये इसके अंदर ऐसे फिट होता है। ठीक इसका है, काम है इसको चलाना ऐसे, ठीक हो एक गया। जगह रहता है ये, इसका काम है चलता है ये इसके अंदर। अभी हम इसमें ऑयल डालेंगे, कोई चावे पार्टी चाव वो उसका वो पाइप वाला तो दिखाए ना वो। ये पाइप वाला ये बना लिया ये, इसका ये सिस्टम है। हाँ ये तो सही किया ना अभी। हाँ ये सही किया। अब हम इसको एक बार पहले चेक करते हैं, वो हाथ रख के ना, ये भी हम लोग इसको फिट कर रहे हैं। इसका पाइप अंदर से साफ किया है, इसके अंदर कचरा चेक करते हैं। ठीक है, इसको ताकि अंदर इसके से आपने बिल्कुल साफ कर लिया। हाँ अंदर से साफ कर दिया। अभी हम इसको इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल का क्या हिसाब किताब होता है, ऑयल में घुमाइश बताओ। वगैरह? 1 मिनट बताता हूँ आपको कितना ऑयल डलता है। अभी हम लोगों ने ये कितना से पाइप निकालना है, ऑयल डाल दिया। अच्छा, ये सबसे पहले ये आपने ये डाल दिया इसके अंदर इसका ये आ पाइप। गया। फिर ऑयल का सिस्टम करना है इसके अंदर। अब इधर आ जाए, ये ऑयल हम इसमें डालेंगे अपने अंदाजे से कि इतना ऑयल डलता है इसमें। ऑयल वही जो आपने इसके अंदर से निकाला? हाँ वही ऑयल डलता है, और कुछ कोई ऑयल नहीं डलता है इसमें। ये कौन सा ऑयल, मोबिल ऑयल है क्या? हाँ ये शाख का ऑयल होता है, ये अच्छा। ऑयल होता है लेकिन नाम इसको शाख का दिया जाता है। ठीक हो गया। ऑयल दूसरा तो अलग होता है लेकिन ये अलग होता है, इतना फ़र्क होता है इसमें।
अभी हम लोगों ने इसमें ऑयल डाल दिया। अब ये इसके बाद हम इसको चेक करेंगे इसके अंदर डाल के कितना ऑयल कम है। अभी इसमें ऑयल थोड़ा ज़्यादा हो गया है। ऑयल की सेटिंग है ना, यानी लेवल से ज़्यादा हो गया, आप निकाल रहे हैं लोग इसमें कम से। कर रहे हैं। ठीक है। लेवल है इसकी यहाँ, ये देख रहे हो नीचे ऑयल कम है, पाइप के अंदर बराबर है। पाइप के अंदर बराबर करना है। हाँ, पाइप के अंदर बराबर करना होता है। ऑयल तकरीबन 1 इंच ऑयल जो है कम रखना पड़ता है पाइप से। ठीक हो गया। सील चाहिए भाई। ये ऊपर का इसका प्लेंजर है, इसके ऊपर ये सील यहाँ पे बैठे हैं। हम इसको साफ सूफ करके तसल्ली कर लेते हैं अपने। ये इसका ऊपर वाला जो वो नट है ये, हाँ? ये नट नहीं है, ये प्लेंजर है, ये बुश है। अच्छा, नट ये इसका बुश है। ये। अच्छा अच्छा, ठीक हो गया। अभी हम इसके अंदर उठाते हैं वापस। ये इसकी सील है। अच्छा, ये आप नहीं डाल रहे हैं। ठीक ये है। हम लोग दूसरी बदली कर रहे हैं, पुरानी लगा रहे हैं। ये इसका रिंग आता है, ये इसके ऊपर लगता है। और एक और फिर वाशर आती है। अच्छा, ये इसके ऊपर वाशर है। हाँ, ठीक हो ये गया। आती है, गैब्रियल का जो शाक होता है उसमें आती है ये। क्या ब्रांच चावल अभी ये ख़राब हुई पड़ी थी शायद, यानी क्या मसला आ रहा था इसमें? गाड़ी वाइब्रेशन वगैरह या इधर ऑपरेशन उधर? नहीं करी थी, खड्डों में चलती थी तो ये लगती थी, मतलब हार्ड हो रही थी। ठीक है। वर्किंग कम थी इसकी, ठीक है। जंपिंग जो होती है गाड़ी की वो कम थी। यानी ठा की आवाज़ आती है? हाँ, खड्डे आवाज़ में? करती है। ठीक हो ये गया। हम लोगों ने इसकी जो आवाज़ का मसला था, जो गाड़ी सख्त हो रही थी, वो हम लोगों ने इसमें सही किया। अभी गाड़ी जो है बिल्कुल ऐसे झूले की तरह चलेगी। ठीक। अभी हम इसकी वर्किंग चेक करते हैं। ये भी बिल्कुल ओके हो गया है। ओके हो गई बिल्कुल। चलो माशाल्लाह। ये इसको हम लोग गुस्सा करते हैं। ये गाड़ी का कोई ये फर्क करो टूट भी जाता है, स्प्रिंग टूट जाता है, तो ये इसको जंप को रोकता है। इसमें ये होता है कि शाख को नुकसान नहीं पहुंचता इससे। ठीक है। इसमें ये मसला होता है। पकड़े दोस्तों, तंबाकू नोशी सेहत के लिए मुज़र है।